कटनी जिले के बरही नगर से लगा हुआ खन्ना बंजारी रेलवे स्टेशन से इंटरसिटी एक्सप्रेस से स्थानीय लोगों को रोज आना जाना होता था, मगर कोविड की वजह से उक्त ट्रेन का संचालन बंद कर दिया गया था। सिंगरौली से जबलपुर व जबलपुर से सिंगरौली तक चलने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस 11,651 व 11,652 का परिचालन आज दिनांक तक बंद होने के कारण इस क्षेत्र के यात्रियों को जबलपुर पढ़ने, इलाज कराने, हाईकोर्ट जैसे कार्य के लिए जाने में कठिनाइयों को देखते हुए नगर के वरिष्ठ नागरिकों एवं युवाओं के द्वारा उक्त ट्रेन को फिर से चालू कराने दोपहर 12 बजे रेलवे स्टेशन खन्ना बंजारी में पहुंचकर स्टेशन मास्टर के द्वारा DRM जबलपुर के नाम ज्ञापन सौंपा गया। सैकड़ों नगरवासियों के द्वारा इंटरसिटी ट्रेन चलाने जाने वाले टिकट काउंटर पहले की भांति प्रारंभ किए जाने के लिए रेलवे प्रबंधन से मांग की गई। इस दौरान पूर्व पार्षद उत्तम शर्मा, प्रवीण त्रिवेदी, रजनीश नामदेव, हेतराम तिवारी सहित सैकड़ों की संख्या में नगरवासियों की उपस्थिति रही। इंटरसिटी एक्सप्रेस जो सिंगरौली से जबलपुर के लिए जनहितार्थ सुविधा के लिए चलाई गई थी, वह कोरोना काल से बंद पड़ी हुई है। इस ट्रेन के संचालन न होने के कारण सिंगरौली रेलखंड के यात्रियों को भारी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। जहां तक मूल रूप से देखा जाए, हमारे सिंगरौली रेलखंड के जो विद्यार्थी हैं, जो जबलपुर में उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, खास तौर से मेडिकल जैसे इलाजरत बीमार लोगों को, साथ ही हाई कोर्ट जैसे केस से संबंधित लोगों को जबलपुर जाना पड़ता है, उनके लिए कोई माकूल सुविधाजनक साधन नहीं है। साधन न होने की वजह से उन्हें ज़्यादा परेशानियां होती हैं और ज़्यादा आर्थिक बोझ का सामना करना पड़ रहा है। क्या मांग है आपकी? रेलवे से यही मांग है कि जल्द से जल्द बंद पड़ी इंटरसिटी एक्सप्रेस को चालू करें ताकि लोगों को अच्छी सुविधा मिल सके। विगत कई वर्षों से जो है हमारे यहाँ इंटरसिटी का संचालन यहाँ पर जनता की मांग पर प्रारंभ हुआ था और सिंगरौली से लेकर जबलपुर तक की यात्रा करने वाले जो हमारे शिक्षारत अध्ययनरत विद्यार्थी थे और जो चिकित्सीय सेवा के लिए जबलपुर जाते थे और जो भी हमारे हाईकोर्ट से संबंधित कार्य थे, सिंगरौली से लेकर जबलपुर तक के लोग इंटरसिटी के माध्यम से वहां पहुंचते थे। किंतु कोरोना काल के कारण विगत 2 वर्षों से इंटरसिटी बंद है और हमारे यहाँ टिकट का काउंटर बंद है। तो आज हम समस्त नगरवासी बरही युवा एकता मंच की तरफ से यहाँ पर आज ज्ञापन सौंपा गया है और प्रशासन के द्वारा मांग की गई है कि जल्द से जल्द इंटरसिटी को प्रारंभ किया जाए और टिकट काउंटर को प्रारंभ किया जाए, जिससे लोगों को पहले की भांति दोबारा सुविधाएं मुहैया होने लगे। नहीं, कल ट्रेन कोयले की कमी के कारण तो नहीं है, ऐसा नहीं है। कोयला जो है विगत कुछ दिनों पहले पर्याप्त मात्रा में हो रहा था, पर कोयले की उपलब्धता आ चुकी है और ट्रेनों का परिचालन चालू किया जाए, ट्रेन को चलाया जाए, ऐसी हमारी मांग है। यदि नहीं होता तो हम धरना देंगे यहाँ पर बैठ के विगत 20-25 दिनों बाद, यदि चालू नहीं होती तो। कटनी से प्रवीण कुमार पाराशर की रिपोर्ट।